Hello everyone, how are you all doing? I hope you're having a wonderful day. My name is Sarah, and on this channel, I teach Urdu as a second language. If you're learning Urdu, then you can subscribe. It will definitely help you with your Urdu language journey. Today, I'm going to teach three Urdu postpositions. If you don't know about postpositions, follow my postposition playlist. I made countless videos in the past. So let's begin. The three postpositions that I'll teach you is ke bare mein, which means about, ke bare mein, about. Ki wajah se, because of. Ki wajah se, because of. Ki wajah se. Ke liye, which means for, ke liye. So as you guys know that postposition go after the noun instead of going before the noun as in English. I was watching a Korean language video and in Korean as well the preposition go after the noun as becoming postposition. Ke bare mein is our first postposition. Let's make some sentences with it. Can you think of some sentence? The first one is मैं इस किताब के बारे में बात करना चाहती हूँ. मैं इस किताब के बारे में बात करना चाहती हूँ. किताब के बारे में means about this book. इस किताब के बारे में about this book. बात करना चाहती हूँ means I want to talk about this book. मैं इस किताब के बारे में बात करना चाहती हूँ. Let's make a question. क्या तुम इसके बारे में बात करना चाहते हो? क्या तुम इसके बारे में बात करना चाहते हो? इसके बारे में means about this. इसके बारे में. क्या is making it an interrogative sentence. क्या तुम इसके बारे में बात करना चाहते हो? Do you want to talk about this? क्या तुम इसके बारे में बात करना चाहते हो? So this question is directed towards a man because of the te part which is masculine suffix. मैं अपनी दोस्त के बारे में फिक्रमंद हूँ. मैं अपनी दोस्त के बारे में फिक्रमंद हूँ. फिक्रमंद means worried. फिक्रमंद. मैं अपनी दोस्त के बारे में about my friend. दोस्त is a friend. अपनी means my. मैं अपनी दोस्त के बारे में about my friend फिक्रमंद हूँ. Worried. मैं अपनी दोस्त के बारे में फिक्रमंद हूँ. अपनी पढ़ाई के बारे में बताओ. तुम अपनी पढ़ाई के बारे में बताओ. तुम अपनी पढ़ाई के बारे में बताओ. पढ़ाई means studies. के बारे में about. बताओ means tell. This is a imperative. Tell me about your studies. तुम अपनी पढ़ाई के बारे में बताओ. आप अपने मुल्क के बारे में बताइए. आप अपने मुल्क के बारे में बताइए. Tell me about your country. मुल्क means country. मुल्क के बारे में about your country. बताइए. Tell. Again, it's an imperative, but it is more respectful. बताइए. बताना is the verb batao, informal imperative, bataye, formal imperative. Do you understand? Let's move forward to the next postposition. Ki wajah se. Ki wajah se means because of. Ki wajah se, because of. Mausam ki wajah se main bahar nahi ja rahi. मौसम की वजह से मैं बाहर नहीं जा रही. मौसम की वजह से means because of the weather. मौसम की वजह से because of the weather मैं बाहर नहीं जा रही. I'm not going outside. This is for females because rahi is the female suffix. I'm not going outside. मौसम की वजह से मैं बाहर नहीं जा रही. Or you can say बारिश की वजह से मैं बाहर नहीं जा रही. बारिश की वजह से मैं बाहर नहीं जा रही. Because of the rain, I'm not going outside. Right now, the weather is a bit cloudy,
So I might say this sentence later. कैदी को अच्छे बर्ताव की वजह से जल्दी छोड़ दिया गया. कैदी को द प्रिजनर अच्छे बर्ताव की वजह से बिकॉज ऑफ गुड बिहेवियर जल्दी छोड़ दिया गया. रिलीज्ड अर्ली जल्दी छोड़ दिया गया. कैदी को अच्छे बर्ताव की वजह से जल्दी छोड़ दिया गया. तुम्हारी वजह से मुझे देर हो गई. तुम्हारी वजह से मुझे देर हो गई. बिकॉज ऑफ यू आई एम लेट. तुम्हारी वजह से मुझे देर हो गई. आई से दिस सेंटेंस अ लॉट बिकॉज आई एम वेरी पंक्चुअल एंड आई हेट बींग लेट. सो आई एम ऑलवेज लेट बिकॉज ऑफ समवन. के लिए विच मीन्स फॉर. के लिए तुम्हारे लिए मैं आइसक्रीम लाई हूँ. तुम्हारे लिए मैं आइसक्रीम लाई हूँ. आई ब्रॉट आइसक्रीम फॉर यू. तुम्हारे लिए मैं आइसक्रीम लाई हूँ. हमको बुलाने के लिए शुक्रिया. हमको बुलाने के लिए शुक्रिया. थैंक्स फॉर इन्वाइटिंग अस. बुलाने के लिए. हेयर इट्स कमिंग आफ्टर द वर्ब इन्वाइट. फॉर इन्वाइटिंग बुलाने के लिए. सो द वर्ब इज गोइंग इन टू एन ऑब्लिक फॉर्म. बुलाने के लिए. बुलाना इज टू इन्वाइट. बुलाने के लिए इज फॉर इन्वाइटिंग. थैंक यू फॉर इन्वाइटिंग अस. हम नाश्ते के लिए बाहर जा रहे हैं. हम नाश्ते के लिए बाहर जा रहे हैं. वी आर गोइंग आउटसाइड फॉर ब्रेकफास्ट. हम नाश्ते के लिए बाहर जा रहे हैं. मैंने अपनी दोस्त के लिए एक तोहफा लिया. मैंने अपनी दोस्त के लिए एक तोहफा लिया. आई बॉट अ गिफ्ट फॉर माई फ्रेंड. मैंने अपनी दोस्त के लिए एक तोहफा लिया. मैंने तुम्हारे लिए नए जूते लिए. मैंने तुम्हारे लिए नए जूते लिए. आई बॉट न्यू शूज़ फॉर यू. दिस इज पास्ट सिंपल टेंस एंड आई मेड अ वीडियो अबाउट इट. तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो. तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो. व्हाट कैन यू डू फॉर मी. तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो. आलूदगी को ख़त्म करने के लिए हमको कुछ ना कुछ करना चाहिए. कुछ ना कुछ मीन्स समथिंग. करना चाहिए. वी शुड. करना चाहिए. आलूदगी मीन्स पोल्यूशन. आलूदगी को ख़त्म करने के लिए हमको कुछ ना कुछ करना चाहिए. सो दैट इज़ इट गाइज. होप यू एंजॉय दिस लेसन. यू वॉन्ट टू हैव अ प्राइवेट लेसन विथ मी. आई टीच ऑन दीज वेबसाइट्स. I hope you have a lovely day. I'll see you later. Goodbye.